बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जो मेरी वीडियो है ये है कोरेक्स डी सिरप के हवाले से। ये सिरप के फॉर्म में आती हैं। ये 60 ml में होती है, 120 ml में ये आती हैं। और इसके अंदर ये तीन फार्मूलेशन मौजूद हैं। डेक्स्ट्रोमेथार्पिन इसके अंदर मौजूद है, और क्लोरोफेनामिन माइलेट इसके अंदर मौजूद है, और एफेड्रिन हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर मौजूद है। तो आज मैं इसकी कंप्लीट रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कि कोरेक्स डी का इस्तेमाल क्या है, इसके यूजेस, साइड इफेक्ट क्या क्या है। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलो कोई टाइम वेस्ट के बगैर वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस कोरेक्स डी सिरप का इस्तेमाल की जाती हैं, इसको खांसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको खुश्क खांसी के लिए इसका इस्तेमाल की जाती है, और बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोनों किस्म के कप के लिए खांसी के लिए इसका इस्तेमाल की जाती है। पेपलों में कोई इन्फेक्शन है जिससे सांस लेने में तकलीफ होती है, दुश्वारी होती है, तो उस कंडीशन में भी आप लोग कोरेक्स डी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक मल्टीनेशनल कंपनी की ब्रांड है, किसी मेडिकल स्टोर पर से आप लोग को बिल्कुल आसानी मिल सकती है। ये सिरप ब्रोंकाइटिस के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। ये सिरप ब्रोंकाइटिस में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है, और ये सिरप ड्राई कप के लिए यूज होती है, और हर किस्म के एलर्जी के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। नज़ला ज़ुकाम के लिए भी आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दमा के लिए भी इसका इस्तेमाल की जाती हैं। और खुश्क खांसी के लिए और बलगमी खांसी के लिए एक इफेक्टिव सिरप है, बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है खुश्क खांसी के लिए और बलगमी खांसी के लिए। तो इसके बेनिफिट्स हो गए, तो बात करेंगे साइड इफेक्ट के हवाले से। तो इसके ऐसे कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन कुछ ही लोगों में इसके बदअसरात हो सकते हैं, वो भी ओवरडोजेज से साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर आप लोग इसको इस्तेमाल करो तो इसके इस्तेमाल से बदहज़मी जो है वो हो सकती है, और नाज़िया मतली से हो सकती है, और वोमिटिंग इससे हो सकती है, और रैशेस इससे निकल सकती हैं। अगर कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में बात करें, तो जिन लोगों को इन तीन फार्मूलेशन, ये तीन साल्ट इसके अंदर मौजूद है, अगर किसी बंदे को इन तीन साल्ट से एलर्जिक हो तो आप लोग उनमें इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इसकी डोज ये है, इसका मकदार खुराकी है, इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि 6 से 12 साल बच्चों के लिए हाफ चाय का चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल किया जाता है, और बड़ों के लिए 1 से 2 चाय का चम्मच दिन में 3 बार दिया जाता है। और 6 साल से कम उम्र बच्चों के लिए आप लोग अपने डॉक्टर की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। तो ये इसकी कंप्लीट रिव्यू है, ये इसकी कंप्लीट डोज, साइड इफेक्ट, बेनिफिट्स हैं। अगर तो उम्मीद करता हूँ आप लोग इन्फॉर्मेशन पसंद होगी, लेकिन मैं आप लोग एक बात बता दूं कि सिर्फ मालूमात इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। अगर आप लोग इस सिरप को इस्तेमाल कर रहे हो तो पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा कर उसके हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। हम आप लोग सिर्फ मालूमात इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना रहे हो, ये भी एक मालूमात इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो आप लोग वीडियो कैसे लगे हमें कमेंट करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, टिकटॉक अकाउंट को जरूर फॉलो करें। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।